السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ نظام کے شہر حیدرآباد میں تین چیزیں بہت پسندیدہ ہیں، ایک چار مینار، دوسری بریانی اور تیسرا عطر۔ نظام حیدرآباد کو عطر بہت پسند تھا اور ان کا پسندیدہ عطر جاسمین تھا۔ شہریان حیدرآباد بھی خوشبو کے لیے عطر کا استعمال کرتے ہیں اور شہر میں کئی عطر کی دکانیں موجود ہیں۔ آج ہمارے نمائندوں نے شہر کے سب سے قدیم عطر کے کاروباریوں سے بات کی۔ چلیے ناظرین، شہر کے قدیم عطر والوں سے عطر کی قسمیں جانتے ہیں۔ السلام علیکم، ویلکم ٹو سیاست ڈاٹ کام، اینڈ ٹوڈے وی آر ایٹ چار مینار، دا شاپنگ ہب آف حیدرآباد، اینڈ ٹوڈے وی لرن اباؤٹ عطر اینڈ اٹس ہسٹری کنیکٹڈ ٹو حیدرآباد۔ We are the Sayyedi and Sons perfume shop at Phatragatti and we have the owner with us. Assalamu alaikum. Sir, aapka naam aur kab se hai ye dukaan? Dekhiye, mera naam Sayyed Nizamuddin Qadri hai. Hum log ye dukaan to taqreeban 70 saal purani dukaan hai. Mere paada dada shuru kare the karoba. Kyunki mere jo dada hai isko bahut zyada expand kare the. Unka naam hi Sayyed Haji Sayyed Mohinuddin Qadri sahab, Sayyed sahab ke naam se jante hain. تو وہی زیادہ سب انہیں کے نام سے چلتی ہے، یہ سب کی دکان کے نام سے۔ تو کون سے سال میں اسٹیبلش ہوئی؟ 1948 میں ہم لوگ کا اسٹارٹ ہوا۔ تو کون سی پیڑھی ہے؟ فورتھ جنریشن ہے۔ فورتھ جنریشن تو جیسے آپ یہاں پہ رکھیے، اس کے جو عطر ہے اس کے اندر اور یہ جو ہے اس کے بارے میں ذرا خاصی میں ویوز دیکھیے۔ عطر کئی قسم کے ہو گئے عطر، پہلے سندل بیس عطر آتے تھے خالی، لیکن آج تو کیمیکل بیس بھی آ گئے۔ یہ جو ہے نا، یہ جو لیدر کیمل لیدر کے بنے ہوئے رہتے ہیں، اس میں سندل بیس عطر ہم رکھتے ہیں۔ جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں گلاب، تو اس میں کتنے سال بھی آپ اس میں اسٹور کر سکتے ہیں، خراب نہ ہوتا۔ تو جو یہ کیمل لیدر ہے تو کتنے سال پرانا ہوگا؟ یہ ایگزیکٹلی تو نہیں بول سکتے، ابو 50 ایئرس ہوگا یہ پرانا۔ اینٹیک ہے جی ہاں، اس میں جتنے آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ اینٹیک کہیں ملے گی بھی نہیں۔ ابھی تو بن رہے نہیں، بتا رہا نا، تقریباً 30-35 سال پہلے انڈسٹری ختم ہو گئی ہے۔ خوشبو نہیں جائے گی، عطر خراب نہیں ہوگا، جیسا آج رہے گا 10 سال بعد بھی ہوتے رہے گا، 50 سال بعد بھی ہوتے رہے گا۔ پہلے زمانے میں ایسا اسٹور ہوتے تھے، ابھی الومینیم کے اور گلاس کے گلاس پورے فینسی بوٹل آ گیا آج کل۔ عطر کنٹینٹ کرنے کے لیے تو عطر ایسے تین سائز سناتے ذرا آپ کو؟ ہاں، عطر جو سیل ہوتا ہے ایک تولے کا حساب رہتا ہے، یہ 10 ml کا ایک بوٹل رہتا ہے، ایک تولہ، آدھا تولہ، پو تولہ، تین سے جاتے جو بھی عطر ہے، ایک تولے کے حساب میں آپ کو یہ سیل ہوتا ہے۔ ریٹ اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں کافی ورائٹیز ہیں، آپ کو 80 روپے، 100 روپے سے لے کے جیسا لیں گے، جیسی کوالٹی لیتے جائیں گے آپ، پر 1000، 2000، 3000 روپے تولہ، جیسا اوپر جاتے جائیں گے ویسا ہی کوالٹی کے اوپر بھی ہے۔ اب اگر فلاورس کا لیں گے، گلاب، جاسمین، موتیا، یہ تھوڑا کم ریٹ پہ رہتے ہیں۔ اب اس میں اور تھوڑے الگ الگ ہیں، آج کل سنتھیٹک بھی آ گئے ہیں، آج کل کے حساب سے پھول وغیرہ بھی آ گئے ہیں، اس کے ریٹ تھوڑے زیادہ رہتے ہیں۔ سب سے کاسٹلی کون سا عطر ہے؟ مجھے کاسٹلی عطر بولے تو آپ کو ہر اس میں، جیسا اگر گلاب لیں گے تو گلاب میں کوالٹی ہے، جاسمین میں کوالٹی ہے، امبر ہے، شمام ہے، مشک ہے، ایسے بھاری عطر ہیں جو بنتے بھی مہنگے ہیں اور بکتے بھی مہنگے ہیں۔ لیکن سب سے الگ دودھ کا عطر بول کر آتا ہے، دہنلو جس کو بولتے، زیادہ تر گلف کنٹری میں ہی ہے اس کا چلن زیادہ ہے، وہ سب میں مہنگے عطر ہوتے ہیں۔ تو جیسے آج کل مارکیٹ میں زیادہ پرفیومز آ گئے، ڈیوڈرنٹس آ گئے، سب لوگ وہ یوز کر رہے ہیں، تو عطر پہ کچھ افیکٹ پڑا ہو؟ پہلے تھا افیکٹ، ہوا تھا جب خالی عطر ایک صرف ایک کمیونٹی کے لیے رہ گیا تھا اور صرف گلاب، سندل، جاسمین ایسی آتی تھی، لیکن یہ ٹرینڈ کو دیکھتے ہوئے آج کل عطر کی انڈسٹری میں بھی آپ کو امپورٹیڈ عطر، اسپرے ٹائپ، اسپرے بیس عطر آ رہے ہیں، جسے آپ لگا کر نماز وغیرہ پڑھ سکتے ہیں، اس سے کافی امپرومنٹ ہوا۔ اور جیسا ابھی بتایا، میں پہلے پرٹیکولرلی ایک ہی کمیونٹی کے لیے تھا، لیکن جب سے یہ سنتھیٹک ٹائپ میں جب عطر آنا شروع ہوا تو الحمدللہ گراہک بھی بڑھا ہے، کسٹمر کا مائنڈ بھی چینج ہوا، مائنڈ مسلم وغیرہ سب آتے ہیں یوز کرنے کے لیے۔ ابھی پرفیوم بہت کم لوگ، جن کو بھی عطر کے بارے میں نالج ہے وہ پرفیوم چھوڑ لیں، عطر لے رہے ہیں۔ آپ بتائیے، عطر کی جو خوشبو کی خاصیت کیا ہے؟ دیکھیے، خوشبو عطر کیا ہے، اصل میں ایک تو روح کی غذا ہے، اور اس سے لگانے سے، اپنے جو پسند کا عطر لگانے سے اپنا مائنڈ فریش رہتا ہے، ایک دم سکون ملتا ہے، یعنی کہ جو اریٹیشن ہوتا وہ نہیں ہوتا عطر لگانے سے، اچھا خوشبو لگانے سے۔ تو عطر کی جو خوشبو ہے وہ کتنے ٹائم تک رہتی ہے؟ یہ بھی آپ ڈپینڈ کا ریٹ کے اوپر ہی رہے گا، جتنا اگر آپ مطلب سیکنڈ کوالٹی، تھرڈ کوالٹی لیں گے تو اس کا، لیکن آپ پیور عطر لیں گے تو اسکن پہ 6 آور رہے گا، کاٹن کلوتھ پہ 2 دن رہے گا گارنٹی۔ تو
जैसा आप बोले हैं कि लाइक एक ही पहले इतर एक ही कम्युनिटी के लिए रहता था, तो अभी लाइक सब लोग आकर खरीद रहे हैं, तो आप किस आपके हिसाब से आपकी दुकान पे कहाँ कहाँ से आए लोग खरीदने? अल्हम्दुलिल्लाह सर, हमारी दुकान तो काफ़ी पुरानी है, तो ऑल ओवर इंडिया बोल सकते हैं आप, इवन गल्फ में भी अपने कस्टमर्स हैं जो यहाँ आते हैं, हर साल आकर ले जाते हैं। आप बोले कि नॉन मुस्लिम्स भी आकर ले रहे हैं इधर, तो जब वो लोग आकर खरीदते तो उन लोगों के जो सवाल रहते वो जनरली क्या रहते? नहीं, वो लोग तो पहले तो ये आकर देखते हैं कि ये पूछते हैं बॉटल कितने का, हम बताते हैं 300। अरे ये स्प्रे का बॉटल तो 200 पे इतना बड़ा आता है, तो फिर उनको एक्सप्लेन करना पड़ता है कि दिस वन दिस टाइप ऐसा है, ये संदल बेस बनता है, ये इतर ऐसा रहता है। एक बार वो छोटी लेकर गए तो समझिए वो परमानेंट यहाँ कस्टमर बनते हैं। तो जब उनको इधर ही खासियत पता चलती तो आप बोले कि लोग बार बार आते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका सियासत से बात। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू निज़ाम अतब परफ्यूम्स विच वॉज एस्टैब्लिश्ड इन 1840 एंड टुडे वी आर विद मिस्टर गुलाम मोहम्मद फरीद हु इज़ द ओनर ऑफ दिस परफ्यूम शॉप एंड ही इज़ द फिफ्थ जनरेशन ऑफ द ओनर। सो आपकी निज़ाम अतब परफ्यूम्स बहुत फेमस है हैदराबाद में, तो आप ज़रा बताइए कि कब एस्टैब्लिश हुआ, इसकी हिस्ट्री क्या है, निज़ाम को लेकर अपने हैदराबाद निज़ाम को लेकर क्या क्या कहानी जुड़ी हुई है? देखिए, सबसे पहले तो ये सिर्फ हैदराबाद में ही है और ऑल ओवर वर्ल्ड में फेमस है हमारी शॉप, पूरे वर्ल्ड से कस्टमर यहाँ पे आते हैं। ये निज़ाम अख्तार जो है ये 1840 में क़ायम किया गया था, ये हमारे परदादा के वालिद ने क़ायम किया था और ये 1840 से क़ायम करता है। और ये निज़ाम अख्तार जो निज़ाम का नाम लिया हुआ है, ये हमारा अपना खानदानी नाम नहीं है, क्योंकि वक्त के निज़ाम ने उनकी इजाज़त से निज़ाम नाम रखने की इजाज़त देने के बाद उनके निज़ाम पे शॉप क़ायम किया। तो ये निज़ाम जो है खानदानी नाम नहीं है, बल्कि उस्माना जी बादशाह के वाले महबूब अली बादशाह उनका नाम है, निज़ाम महबूब अली बादशाह ने दिया उसके नाम, उसी नाम पर ये दुकान दुकान को खरीद दिया गया। तो जैसा आप बोले कि आप पांचवी पीढ़ी है, तो ये आप जो अतर बनाने का जो है लाइक आपको फैमिली में पास ऑन किया? हमारे दादा के वालिद बनाते थे निज़ाम के घर में, उनके पास क्या है निज़ाम बाहर से ख़रीदा नहीं करते थे, उनके घर में जाके बनाया जाता था, तो वो हमारे परदादा के वालिद और उनके साथियाँ जो है उनके घर में बना देते थे और ये खास निज़ाम के घर में इतर बनता था उनके इस्तेमाल के लिए, उसके बाद उनकी इजाज़त से ये दुकान खाई नहीं आती। ये नेचुरल अतर की जो है पैदावार जो हुई, ये असल मेन इसका तैयार करता जो है कन्नौज में यूपी में हमारा कारखाना है, वहाँ पर कच्चा माल बनता है, उसके बाद वहाँ से हैदराबाद में आकर भट्टी होता है, यहाँ पर भट्टी की जाती है, उसके बाद वो लगाने के लायक होता है। तो जो अतर बनाते हैं उसमें जो इंग्रेडिएंट यूज करते हैं आप, तो क्या क्या होते हैं जनरली? सबसे पहले तो अतर जो है कौन सा अतर है, जैसा शमामत नंबर में फेमस अतर है, यहाँ पे अक्सर बुजुर्ग लोग ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, आजकल न्यू जनरेशन यूज़ करते हैं, तो नेचुरल रहता है वो, उसमें जो है मिलाने वाली जो चीज़ें होती है ज़ाफरान है, मुश्क है, अंबर है, ये तमाम चीज़ों को मिक्स करके बना के संदर में पकाते होते हैं, तब जाके वो लगाने लायक होता है। तो कितना वक्त लगता है मतलब एक ईटर तैयार? एक ईटर को मिनिमम 15 डेज तो पकाने लगे, और अच्छा भारी काफ़ी महंगा अगर बनाना है अच्छी पायदारी वाला तो 1 महीने तक भी पकाना पड़ता है, बाद अतर क्या है 1 महीने तक भी पकाने के बाद उसमें लगाने लायक खासियत पैदा होती है। तो सबसे महंगी अतर कौन सी है जो आपके पास है? हमारे पास तो एक अतर नहीं है, जैसा अरब के लोग ज़्यादा लेते हैं ऊँट का अतर, वो ज़्यादा महंगा होता है, ऊँट जो ऊँट की लकड़ी से निकला हुआ तेल होता है, वो जो है तकरीबन 8,000 रुपये तोला है, तो और ज़्यादा 12,000 और 18,000 तक भी रहता है, और हमारे पास जो है 12,000 रुपये तक है। और दूसरे जो है अंबर है, खालिश अंबर, वो है 6,000 रुपये तोला है, मुश्क है 8,000 रुपये तोला है, इसी तरह संदल का अतर है 2,000 रुपये तोला है, फस का अतर है वो थोड़ा कम रेंज का रहता है, लेकिन मौसम के हिसाब से गर्म मौसम में चलता है, उसमें ठंडा रहता है, मौसम के हिसाब से अतर। हाँ, अतर की खासियत ये है कि मौसम हर मौसम में अलग अतर इस्तेमाल होता है, जैसे सर्दियों में आप गर्म अतर इस्तेमाल नहीं कर सकते, गर्म अतर इस्तेमाल करते हैं, गर्मियों में आप ठंडा अतर इस्तेमाल करते हैं, अगर आप गर्मी में ठंडा अतर इस्तेमाल नहीं करने के बजाय गर्मी में गर्म यूज़ करेंगे तो एक तो धूप नहीं आएंगी और दूसरा क्या है इसके नुकसान भी हो सकता है, तो मौसम के हिसाब से अतर इस्तेमाल करना बेहतर है। तो जैसा आपकी दुकान की खासियत ये अतर की जो शीशी है इसके बारे में बताइए। ये है, देखिए शमामत नंबर है, ये सबसे ज़्यादा बिकने वाला अतर है हमारा,
बीमा 70 है, दूसरे शॉपों पे आपको ऐसी क्वालिटी नहीं मिली है, तो मुझे ये कह रहे कि ऐसी क्वालिटी नहीं मिली, नेचुरल। और अभी जो मैं जो कपड़ा निकाला हूँ ये नुराम के ज़माने से हमारे तरीका रहा है कि अक्सर उसके कपड़े को बन के इस तरह बना के रखते हैं। वो इसलिए रखते हुए कि अक्सर लोगों को ये जहन में रहता है कि अरे ये लोग जो कपड़ा बन रहे हैं शायद अतर उड़ जाता है, तो आपको बताना ज़रूरी समझता हूँ मैं कि अतर इस तरह बनने से बन के रखने से उड़ता नहीं। अगर अत्तर को आप 20 साल की ऐसी रख दो पैक कर दिए तो अत्तर नहीं होता, अगर अत्तर है तो वो नहीं होता ना, ख़राब होता। लेकिन वही अगर केमिकल रखो आप खोलो थोड़ी देर ठंडा रख दो ज़्यादा हल्का और रहता है और उसका आनंद भी, तो ये इसकी खासियत है कि अत्तर कभी उठता नहीं ना ख़राब, अगर असल असली है। और ये इस चीज़ के बारे में बताइए आप, इसकी क्या खासियत है? ये निज़ाम के ज़माने से एक बॉटल रखी हुई है, बियर था, ये दो बॉटल थी, इस पर जो काम दिख रहा है आपको ये जो मतलब प्योर गोल्ड का काम है, उस ज़माने से आपको करीब से लेके इसके खासियत मालूम है, इसके ऊपर आप देखिए कबूतर उतरे हुए हैं गोल्ड में उतरे हुए हैं। और ये निज़ाम के ज़माने से दो बॉटल थे, ये एक बॉटल निज़ाम की गुप्त को छुपा दिया गया था। जो प्लेयर बॉटल है वो जर्मनी में है, हमारे परदादा की वाली वगैरह बहुत बोलते थे कि ये लेके गए थे, आज जर्मनी में कोई म्यूजियम में है बताते हैं, हम तो कभी देखे नहीं, मगर इसकी प्लेयर की निज़ाम की बॉटल दिख रही। तो इसमें कौन सा हीटर रखा है जो अंदर जो है बट मोगरा अतर है, उस ज़माने का एक पुराना हकीम अतर है, आप उसको लगा के देखना चाहे तो देख सकते हैं, उसकी खुशबू महसूस भी कर सकते हैं आप अंदाज़ा होंगे आप ये पुराना अतर कैसा होगा। तो कितने साल पुराना है ये? करीब 40 ईयर्स को 40 साल, क्योंकि हर साल इसको तब्दील बनाना पड़ता है, ख़त्म होता है तो कुछ बनाना पड़ता है, तो वो हिसाब से पुरानी मट्टी पर तैयार होता है, पुरानी मट्टी माशाल्लाह। इस तरह हकीम है और जो है ये बॉटल की खासियत ये कितना वक्त लगता है ये अतर बनाने, जो इसके अंदर ये बट मोगरा ये अतर ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, लेकिन ये अतर की खासियत ये है कि जितना ज़्यादा रखोगे आप उतने अच्छे हो जाएंगे, पुराना जैसा पुराना होगा। तो 40 साल पुराना अतर है, तो आप जैसे बोले कि आप खुद मैन्युफैक्चर करते हैं, तो हमारे व्यूअर्स जानना चाहेंगे कि असली अतर और जो नकली अतर होता है उसमें फ़र्क कैसा पड़ता है? ये असली अतर जो है सबसे पहले तो आप स्किन पर जब लगाएंगे तो उसके नुकसान नहीं होंगे, जैसा अल्कोहल का या केमिकल वाला अतर लगाएंगे तो एक तो धब्बा पड़ता है, दूसरा जलन महसूस होती है, या आप नाक करने दबा के तो जलन महसूस होती है, तो वो समझ लो कि उनकी वजह जितना कुछ मिला हुआ है। इसी तरह आप नेचुरल अतर अगर लगा लो, चाहे वो नाक करने लगा लो या हाथ से लगा लो, ना जलन होगी आपको ना ही धब्बा पड़ेगा। जो अतर है आजकल बिकावट होने के लिए केमिकल्स मिला रहे, वही है आजकल लोगों को क्या है, सिर्फ एक अतर लगा लो, खुशबू लगा लो, बस कोई भी खुशबू लगा लो अतर समझ के बस, लेकिन हर खुशबू अतर नहीं होता, हर खुशबू वाली चीज़ अतर नहीं होती, ये बोलना चाह रहा हूँ। अतर क्या है, सबसे पहले उसको नेचुरल रहना ज़रूरी है, और नेचुरल रहा तो सबसे पहले कुछ साइड इफेक्ट नहीं, इसी तरह आप खुशबू नॉर्मली आप अल्कोहल का वगैरह वगैरह लगा लेंगे तो उसके साइड इफेक्ट है, जैसा बाल वाइट हुआ, अक्सर लोगों को देखिए आप बाल चेहरे में सर में वाइट हुआ तो सेंटा मार लेने की वजह से उसका नुकसान, इसी तरह आप अतर पूरे बालों में नहा भी दोगे आप तो अतर का नुकसान नहीं, क्योंकि वो नेचुरल अतर की खासियत है लगाने पे नुकसान नहीं होता, जितना भी लगा लो आप नुकसान नहीं होता, फायदा ही होगा। और अतर सिर्फ खुशबू नहीं है, मेडिसिन भी है, मेडिसिन क्या मेडिसिन है कि आप जैसा किसी को सर्दी हो गई, सर्दी हो जाने पे हमारे कहने हिना और अंबर का इतर है, अक्सर लोगों को सर्दी हो जाती है तो वो लगा के सर्दी दूर करने के लिए लेते हैं, थोड़ा लगा के हम बोलते हैं कंटिन्यू 2-4 बार सुनो सर्दी का हो जाएगा और लोग इससे इस्तेफादा हासिल करके फ़ायदा होता है। जो से आप थोड़ी देर या नाक में लगा लो जैसा संदूबान वगैरह लगा लेते ना, उससे कैसा फ़ायदा होगा, वैसे ही अतर भी मेडिसिन के तौर पर यूज़ होता है, और बाद कान में तकलीफ होती दर्द होते निकलता, तो उससे बिना का असर है थोड़ा सा वो सबसे डाल हमें दोनों कैसे में कदम मिलेगी, ठीक भी निकलना बंद रहेगा और दर्द भी कम होगा, बिना के अंदर चाहिए खासियत। लोगों को इतना ही पता है कि लाइक अतर खुशबू है, लेकिन ये जो मेडिसिन वैल्यू अतर में वो आप बताए हमें, तो आपकी दुकान पर जो ज़्यादा बिकी जाती अतर है वो कौन? हमारी दुकान पर तो ज़्यादातर जो है बनाना सामान तो नंबर सबसे ज़्यादा फेमस है। कितना है उसका एक बॉटल का प्राइस? मिनिमम से स्टार्ट होगा, मिनिमम जो है 200 से 10 ग्राम से स्टार्ट होंगे, 4000 तक वाइटी 200, 400, 600, 800, 1200, 2000, 4000 4000 तक शमामत नंबर में अवेलेबल है। इसी तरह फूलों के अंदर क्योंकि ज़्यादा महंगे नहीं होता प्रोसेस है, ज़्यादा महंगा नहीं है, तो रोज़ है गुलाब का 200 से स्टार्ट होती है 2000 तक लास्ट।
की तरह मोतिया है, 200, 400, 600 उससे ज़्यादा। तो जितना लंबा प्रोसेस रहेगा, जितना वक्त लगेगा, वक्त है उसके साथ साथ मटेरियल भी है ना महंगे। जैसा ज़ाफरान है, केसर कितना महंगा है, तो केसर का अगर हम शमा में केसर वगैरह लाते हैं इसलिए उसकी कीमत जो है 8,000 तक की। सबसे कीमती मटेरियल कौन से ज़ाफरान नहीं, ऊँट का आता है, ऊँट की लकड़ी महंगी रहती है, ऊँट की लकड़ी सबसे महंगी है, ऊँट की लकड़ी है और अंबर है मछली के पेट से निकलती है, मछली के पेट से हाँ अंबर उसका अतर बनता है, वो भी अतर है जाती है मछली के पेट से निकलता है, ये जो अतर है ना ये मछली के पेट से मछली एक किस्म की खई करती है लूडे के तौर पर, तो अल्लाह की कुदरत देखिए आप मछली जब खई करती है तो उसमें जो लूडा निकलता उसमें ये खुशबू है, आप लगाएंगे तो आप बोलेंगे कि वहाँ से तो मछली की खई भी अल्लाह ने खुशबूदार बनाई, तो ये जो चीज़ है खास चीज़ है, इसको गर्म बहुत गर्म रहता है, अक्सर लोग क्या है ज़्यादातर एक्चुअली यूज़ करते हैं जाके दवा में डाल के यूज़ करके उससे वो फायदे होते हैं, सर्दी है सब में गर्मी पैदा होने के लिए रहता है, तो ये सही मछली की खई से निकली हुई लुंडा रहता है उसको बनाते हैं, इसलिए महंगा रहता है ये 8,000, 4,000 है 2,000। तो आजकल जैसे मार्केट में बहुत परफ्यूम्स आ गए, डिओड्रेंट्स आ गए, स्प्रे बॉटल्स है, तो उससे अतर की मार्केट बहुत लॉस में गई, तो कैसा इफेक्ट हुआ अतर पे? इफेक्ट तो बहुत हुआ पिछले 8 से 10 साल में अतर की जो है, बल्कि 15 साल समझ लिया अतर की बिकने में बहुत फ़र्क आया, क्यों? क्योंकि ड्यूटीज वगैरह स्प्रे वगैरह में लोगों का रुझान ज़्यादा हुआ, लेकिन इस वक्त सोशल मीडिया के जरिए अतर की जो मालूम हुई लोगों को कि अतर से क्या फ़ायदे हैं और अल्कोहल से क्या नुकसान आते हैं, उसकी वजह से वापस फिर न्यू जनरेशन अतर की तरफ लौट रही है, ये एक अच्छी बात है। तो जो अदर है आप ऑनलाइन भी सेल करते हैं हम लोग, और हम यूट्यूब पे भी हमारा वेबसाइट डाल के रखते हैं, तो अक्सर ज़्यादातर बाहर जो इंडिया के अगर दिल्ली गुजरात वगैरह से जो लोग आते हैं तो यूट्यूब के जरिए देखिए आते हैं। अब तक आपकी दुकान पे कहाँ कहाँ से आए लोग अदर खरीद? हाँ ये हमारी शॉप पे है, इतनी पुरानी है तो लोग क्या है ज़्यादातर ऑनलाइन चेक करके, बाहर से भी जो कस्टमर आता है इंडिया में तो यहाँ पे आने के बाद जो भी वेबसाइट वगैरह चेक करते हैं तो अतर के ताल्लुक से मालूम जब होता है तो सीधा यहाँ पे आता है, तो तकरीबन दुनिया का कस्टमर यहाँ पर कटो है, जैसा फ्रांस है और अमेरिका है, यूएस है, ऑस्ट्रेलिया है, सब जगह से, प्लस ये सऊदी वगैरह के ज़्यादा आते हैं क्योंकि अरब के लोगों को उनको बहुत ज़्यादा पसंद है, तो ऊँट का वगैरह ये इतने कहने नेचुरल मिलता है, इसलिए वो लोग क्या है यहाँ पर आगे लेके आते हैं। तो जैसे वक्त आगे बढ़ रहा धीरे धीरे अतर की दुकान गायब हो जा रही है, चार मीनार के पास पहले बहुत अतर की दुकान रहती थी, तब धीरे धीरे कम हो जा रही है, तो इसकी वजह क्या है, क्या ये अतर की दुकान छोड़ के दूसरा बिजनेस कर ले रहे हैं लोग? हाँ ये एक है, अक्सर पुराने जो अतर के ताजरीन थे वो लोग क्या है बिजनेस कम हो जाने की वजह छोड़ दिए, लेकिन हम क्योंकि बुजुर्गों की फाइन करदा दुकान है, लोगों की खिदमत करना हमारा मकसद है, तो हम लोग आज भी नेचुरल अतर बेच रहे हैं, इसलिए आज तक फाइन है, तो आप देखते होंगे बड़े बड़े कंपनियां अरबपति के रहते मगर देखे तक जाते, तो हम लोग क्या है आज तक हमारे आज तक खाई में नेचुरल अतर बेचने की कोशिश कर रहे हैं। तो आपकी दुकान में हर अतर नेचुरल है, ना कोई केमिकल, ना अल्कोहल, ना कुछ, कोई अल्कोहल वगैरह कभी कभी इस्तेमाल नहीं करे, बल्कि आज लोग आते हैं हमारे पास तो यही देखिए क्योंकि आपको नेचुरल मिलता है इसलिए आते हैं, मुझे बोल के लेके जाते हैं, और अक्सर कस्टमर लेके जाने का रिटर्न आके बोलता है कि वाकई में आपका अतर हमको पसंद आया इसलिए हम अपने साथियों को भी लेके आए। वो जैसा आपकी दुकान है वो ज़माने से नहीं, 5 पीढ़ियाँ हो गई लेकिन आप कुछ रेनोवेशन नहीं करें, फिर निज़ाम में कितने साल हो गए होंगे? 176 साल हो गए माशाल्लाह, 176 साल से आपकी दुकान ऐसी है, कुछ बदलाव नहीं हुआ? मास्टर प्लान हुआ, मास्टर प्लान होने के बाद दुकान छोटी हुई, लेकिन यही 120 ईयर्स ओल्ड फर्नीचर है, ये वही फर्नीचर को सेट करें पुरानी दुकान में, थोड़ा सा और बड़ा था उसको कटा के थोड़ा वही फर्नीचर को सेट करें ताकि लोगों को ये मालूम ना होना कि अरे ये लोग भी जो है स्प्रे वगैरह पे आ गए, छोड़ दिए कभी। माशाल्लाह आपकी जो फर्नीचर है वो 120 ईयर्स पुरानी है, तो आपके पास जो बोतल है जिसमें आप बर्तन रख रहे हैं वो भी इतनी पुरानी है? तकरीबन ये पूरा ओल्ड कलेक्शन है, पूरी फर्नीचर, पूरे बोतल जो है अतर के सब उतने 120 साल। ये तो उस जमाने का ही है, 150 ईयर्स ओल्ड हो गए, लेकिन ऊपर के जो आप जितने भी है ना कोई भी 100% है वो पूरा एंटीक पीस है। पूरी आपकी अतर की दुकान एंटीक दुकान भी है? ज़्यादा दिलचस्प इसलिए भी होती है पुरानी है, जब आके लोग खरीदारी करके जाते हैं तो आखिर में पुरानी वजह ये है नेचुरल चीज़ है। हाँ देखिए सबसे पहले मैं ये सियासत.com जो आपका जो चैनल है
सबसे पहले तो इसको मैं मुबारकबाद देता हूँ कि एक अच्छी चीज़ का आप जो है एक्सप्रेस कर रहे हैं, अच्छी चीज़ को आप आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं इस siyasat.com के जरिए ये पैगाम देना चाहता हूँ आवाम को कि अत्तर एक नेचुरल चीज़ है, इसको इस्तेमाल करिए बजाय परफ्यूम इस्तेमाल करने के, क्योंकि ये हमारे मजहब इस्लाम में सुन्नत भी है और इबादत में लुत्फ़ भी होता है इससे, और इससे कई जिस्मानी फ़वाद भी है, रूहानी फ़वाद भी है। तो बेहतर है कि आप तमाम हजरात अत्तर यूज़ करिए बजाय सेंट यूज़ करने के।